पसीना आ रहा है भाई, इतनी ठंडी में नहाना पड़ेगा। बिना नहाए अगर खिचड़ी छू ली तो अगले जन्म में पिग बन जाऊंगा। अब नहाने से बचने के लिए पिग तो मैं बन जाऊं, लेकिन बिना खिचड़ी छुए खाना नहीं मिलेगा। आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए। तो आज तो नहाना ही पड़ेगा। बाय बाय दोस्तों, जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे। एक सेकंड यार, बॉल कलेक्टर अगर पिग बनेगा तो पिग बॉल भी तो लाएगा। कुछ भी। अरे जैसे मैं ह्यूमन बॉल कलेक्टर हूँ तो ह्यूमन फेस बॉल लाया, वैसे ही पिग बॉल कलेक्टर पिग बॉल लाएगा ना। ए भाई, आपको तो सिर्फ लाइक बटन छूना है, उसके लिए नहाने की भी जरूरत नहीं है। तो फटाक से लाइक बटन को छू दो। ये पिग बॉल बहुत ही मस्त है। पहले इसके दोनों कान लगाओ, फिर लगाओ इसमें बैटरी। अब इस बटन को दबा के इस पिग को पागल कर दो। अब ये एक ही जगह पे पागलों की तरह गोल गोल घूमता रहेगा। अबे लेकिन ये खिचड़ी छूने क्यों जा रहा है? इसको वापस इंसान बनना है क्या?